नमस्कार समाचार सुपरफास्ट में आपनुं स्वागत छे। हूँ छुं पंकज। सुपरफास्ट समाचारों सिलसिलो शुरू करिए। राजकोट में म्यूकर माइकोसिस इंजेक्शन माटे व्यवस्था, वहीवटतंत्रए कंट्रोल रूम शुरू कर्यो। दर्दियों ने जरूरियात पर हॉस्पिटल कार्यवाही करशे। इंजेक्शन खानगी हॉस्पिटल ने फाड़वाशे। दर्दीना स्वजनोए सेंटर पर रूबरू जवुं नहीं पड़े। इंजेक्शन मेळववा माटे दर्दीओना परिवार वलखा मारता होवाथी व्यवस्था कराई। મહેસાણાની જનતાને કોરોના રસીકરણ અંગે જાગૃત કરવા માટે રાધનપુર સર્કલ ખાતે સ્ટ્રક્ચર તૈયાર કરાયું। વેક્સિન અને ઇન્જેક્શનનું સ્ટ્રક્ચર સર્કલ પર મુકાયું। લોકો વહેલી તકે રસી લે તે માટે પ્રયાસ। કચ્છના ભુજમાં સીએનજી કારમાં લાગી આગ। જિલ્લા ઉદ્યોગ કેન્દ્રથી રિલાયન્સ સર્કલ સુધી જતા રોડ પર બન્યો બનાવ। કારમાં આગ લાગતા બળીને ખાક થઈ। ફાયર બ્રિગેડે આગ પર મેળવ્યો કાબૂ। ब्लेक फंगस बाद व्हाइट फंगस जोखम वध्यु। राज्य में व्हाइट फंगस ना केस नोधाया। अमदावादनी सोला सीविल में व्हाइट फंगस ना त्रण केस नोधाया। नवसारी में म्यूकर माइकोसिस ना 16 केस सामे आव्या। सीविल में 10 बेड नो अलग वोर्ड तैयार करवामां आव्यो। जिल्ला में एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन न होवाथी दर्दियों सूरत रिफर करावानी कामगीरी। કોરોનાની બીજી લહેરમાં બાળકો પણ સંક્રમિત થઈ રહ્યાના આંકડા બહાર આવ્યા। માત્ર કર્ણાટકમાં છેલ્લા 2 મહિનામાં 9 વર્ષની ઉંમર સુધીના 40,000 જેટલા બાળકો કોરોનાથી સંક્રમિત થઈ ચૂક્યા છે। આંકડા પર વિસ્તારથી નજર કરીએ તો 0-9 વર્ષની ઉંમરવાળા 39,846 અને 10-19 વર્ષની ઉંમરવાળા 1,05,044 બાળકો સંક્રમિત થયા। પહેલી લહેર કરતા બીજી લહેરમાં બાળકો 2 ગણી ઝડપે સંક્રમિત। રસીકરણ માટે લોકોનો ઉત્સાહ વધારવા અમદાવાદની ગુજરાતી અન્નપૂર્ણા સેવા સમિતિની પહેલ। ધનબાદ ગુજરાતી સ્કૂલના પ્રાંગણમાં ચાલી રહેલા રસીકરણ અને કોરોના ટેસ્ટિંગ કાર્યક્રમમાં આવનારને આપે છે જ્યુસ અને અલ્પાહાર। ગુજરાતી અન્નપૂર્ણા સેવા સમિતિએ 14 મેથી લોકો માટે શરૂ કરી છે સેવા। દરરોજ 200 જેટલા લોકો લે છે સેવાનો લાભ। કેરળમાં 2-5 દિવસ વહેલું બેસી શકે છે ચોમાસું। હવામાન નિષ્ણાત બલાલની આગાહી। ગુજરાતમાં સમયસર જ થશે ચોમાસાની શરૂઆત। સૌરાષ્ટ્રના કેટલાક જિલ્લામાં 16 જૂને થઈ શકે છે વાવણી। અરવલ્લી જિલ્લાના વાદળછાયું અને ધુમ્મસભર્યું વાતાવરણ જોવા મળ્યું। શામળાજી સહિત જિલ્લાના કેટલાક વિસ્તારોમાં વાદળછાયું વાતાવરણ જોવા મળ્યું। વાતાવરણમાં ભેજનું પ્રમાણ વધતા બફારો વધ્યો। બોટાદ શહેરમાં વાતાવરણમાં પલટો દેખાયો। શહેરમાં વરસાદનું આગમન। વરસાદ પડતા શહેરમાં ફેલાઈ ઠંડક। વાવાઝોડામાં અમદાવાદમાં રાણીપમાં રહેતા ગરીબ પરિવારના મકાન પર લીમડાનું વૃક્ષ પડ્યું। કોર્પોરેશનને લીમડાની ડાળીઓ તો દૂર કરી પરંતુ થડ હજુ દૂર કરાયું નથી। તંત્રની આળસાઈથી પરિવાર છતાં ઘરે બેઘર થયો। વાવાઝોડા બાદ વિસાવદરના વેકરિયા નજીકથી એક સિંહણ અને 4 કાળિયારના મૃતદેહ મળતા ખળભળાટ। મુખ્ય વન સંરક્ષક ડીટી વસાવડા મૃતદેહ મળ્યાની કરી પુષ્ટિ। કહ્યું તપાસ બાદ જ જાણી શકાશે મોતનું સાચું કારણ। કોલેજના વિદ્યાર્થીઓને મેરિટથી માસ પ્રમોશન અને ખાસ તો પ્રોગ્રેશન અપાશે। સ્નાતક કક્ષાના તમામ અભ્યાસક્રમ માટે નિર્ણય લેવાયો। મેડિકલ પેરામેડિકલ સિવાયના વિદ્યાર્થીઓને લાભ મળશે। બીજા ચોથા છઠ્ઠા સેમેસ્ટરના વિદ્યાર્થીઓને લાભ મળશે। 50% આંતરિક મૂલ્યાંકનના આધારે પ્રોગ્રેશન, 50% અગાઉના સેમેસ્ટરના આધારે મૂલ્યાંકન। 9,50,000 વિદ્યાર્થીઓને મળશે લાભ। કોરોનાને લઈને અરવલ્લીના 13 અને સાબરકાંઠાના 8 કેદીઓને વચગાળાના જામીન। 7 વર્ષથી નીચેના સજાવાળા કેદીઓ 60 દિવસના વચગાળાના જામીન પર મુક્ત। જેલર દ્વારા આર્થિક મદદ કરી 21 દર્દીઓને જામીન પર મુક્ત કરાયા। પોરબંદર છાયા નગરપાલિકા ખાતે નવી બોર્ડની પ્રથમ ટાઉન કમિટીની બેઠક મળી। બેઠકમાં 154 પ્રકરણ મૂકવામાં આવ્યા। 12 કોમર્શિયલ બાંધકામ સહિત તમામને મંજૂરી। ભાવનગરની સિટી હોસ્પિટલમાં હોબાળો। પરિવારને જાણ કરાયા વગર કોરોના પોઝિટિવ મહિલાની અંતિમવિધિ। પરિવારે હોસ્પિટલમાં મચાવ્યો હોબાળો। પાટણના ચાણસમાં હારીજ હાઈવે પર યુવતીએ કેનાલમાં ઝંપલાવ્યું। પ્રેમી પર જીવન બરબાદ કર્યાના આરોપ સાથેનો વિડીયો બનાવી આપઘાત કર્યો। વિડીયો વાયરલ થતાં પોલીસે યુવતીની શોધખોળ હાથ ધરી। સસ્તા ભાવે ઓક્સિજન કોન્સન્ટ્રેટર વેચવાની ઓનલાઈન જાહેરાત આપી ઠગતા 2 આરોપી પકડાયા। આરોપીઓએ રજીસ્ટ્રેશન વિનાની બનાવટી કંપની ઊભી કરી હતી અને અનેક લોકો સાથે છેતરપિંડી કરી હતી। પોલીસનું માનીએ તો ઠગો સોશિયલ મીડિયામાં ફરતા હોય છે અને જાહેરાત કરતા હોય છે, યુટ્યુબ પર કરતા હોય છે ઉપયોગ। પોલીસે લોભામણી જાહેરાતથી બચવા કરી અપીલ। અમદાવાદ એરપોર્ટ પર મુસાફરોની બેગમાંથી રોકડ રકમ અને કિંમતી વસ્તુઓની ચોરી કરનાર 3 કર્મચારીઓની ધરપકડ। દિલ્હીથી આવેલ મહિલાની બેગમાંથી 32,000ની ચોરી થઈ હોવાની ફરિયાદ, જેના આધારે ચોરી પકડાઈ।
फरियाद आधार फ्लाइट होल्ड में फरज पर रहे लोडर की तपास करता त्रण युवकों पास थी चोरी पैसा मिली आया। पुलिस त्रण आरोपी की धरपकड़ कर तपास हाथ धरी। बनासकांठा रतनपुर नजीक इको कार और ट्रक वच्चे अकस्मात, अकस्मात में बे लोगों मौत, चार गंभीर इजाग्रस्तों ने सारवार अर्थे खसेड़ाया। राजकोट न्यू डे स्पा में दारूनी महफिल में बोलाचाली मामलो मारामारी सुधी पहुंची गयो। दारूना नशा में एकबीजा पर बॉटल थी हुमलो कर्यो, जे बाद सारवार अर्थे हॉस्पिटल खसेड़ायेली युवकोए धमाल मचावी। पुलिसे न्यू डे स्पा में चालती दारूनी महफिल पर पहुंची त्रण युवती सहित चार लोगों ने नशानी हालत में पकड़ा। जो कि घटना में इमरान नामनो शख्स फरार, पुलिसे इमरान की शोधखोळ हाथ धरी। जूनागढ़ विसावदर लालपुर में जिला समाज सुरक्षा की टीमें बाल लग्न अटकाव्या। नवी माता दबाण थी 15 वर्ष की दीकरी मरजी विरुद्ध थी रहा था लग्न, माता पिता विरुद्ध नोधाई फरियाद। पेरोल जंप करे लतीफ गैंग ना कैदी मुशरफ खान पठाण की दरियापुर की धरपकड़। आरोपी राधिका जिमखाना हत्याकांड में भोगवी रह्यो हतो सजा, पेरोल बाद एक वर्ष थी हतो फरार। खेड़ा जिला कटलाल में भत्रीजाए का करी हत्या, माथाना भाग में डांग ना खा झीकी ने हत्या कराई। कटलाल पुलिस आरोपी की धरपकड़ करी कायदेसर की कार्यवाही हाथ धरी। इलेक्ट्रिक करंट लागता 10 वर्षीय बाड़कनु मौत, बकरा चरावा माटे गयेल बाड़क जीवता वायर ने अड़ी जता घटनास्थले ज मौत, डीजीवीसीएल नी बेदरकारी थी मौत नो आरोप। खेड़ा में करंट लागता बे लोगों मौत, अहमदाबाद गोगजीपुरा की घटना, कपड़ा सुकवा जता पुत्री ने लागो करंट, दीकरी ने बचावा जता माता पिता नु मौत, दीकरी नो बचाव माता पिता नु करंट थी मौत। कोरोना सारवारनी सामग्री सस्ता भावे आपवानी लालच आपी ऑनलाइन छेतरपिंडी, बनावटी कंपनी उभी करीने कराई करोड़ोनी छेतरपिंडी। बे आरोपीनी धरपकड़, सोशियल मीडिया थी करता हता छेतरपिंडी। सुरेन्द्रनगर में प्रेमी साथे मड़ी पत्नीए पति की हत्या करी। सायलाना ढाकणिया गाम में सूई रहेला पति ने दुपट्टा थी टूंपो आपीने कराई हत्या। आरोपी पत्नी रेखाबेन अने तेना प्रेमी भरत रंगपरानी धरपकड़। सूरत में बायोडीजल वेचतो टेम्पो झड़पायो। पलसाड़ा बारडोली रोड पर पुलिस ने मामलतदार की रेड पर थी, जेमा 1,40,000 मुद्देमाल साथ टेम्पा चालक की धरपकड़। नवसारी में हाईवे पर बे दिवस पहला थे अकस्मात सीसीटीवी सामे आया। एंधल गाम की सीम में अकस्मात में एक महिला की मौत, चालक इजाग्रस्त, ट्रक और टेम्पा वच्चे थयो हतो अकस्मात। सुगंधित वस्तुओं बनावामां उपयोगी और अति मूल्यवान माछली की उल्टी ना जत्था साथ अमदावाद की त्रण आरोपी की धरपकड़, 53 लाख मुद्दा माल जप्त। अमदावाद में बाड़क में जोवा मळ्यो ब्लेक फंगस, 13 वर्ष बाड़क ने म्यूकोरमाइकोसिस, बाड़कनु ऑपरेशन करवामां आव्युं, बाड़कना जमणी बाजूना दांत काढ़ी लेवाया। कोरोना बाद बाड़क ने थयो म्यूकोरमाइकोसिस, बाड़क ने हाल अपाई रह्यो छे इंजेक्शन, हाल बाड़क की तबियत सारी, हजू 3 थी 4 दिवस हॉस्पिटल में थशे सारवार। म्यूकोरमाइकोसिस नी सारवार में जरूरी इंजेक्शन माटे तंत्रनु चलक चलाणु, 12,000 इंजेक्शन नी मांग सामे सरकारे आप्या मात्र 1200 इंजेक्शन। खानगी हॉस्पिटल में दाखल दर्दियों ने इंजेक्शन आपवामां एएमसीए दर्शावी असमर्थता। कांग्रेस ना धारासभ्य ग्यासुद्दीन शेखे म्यूकोरमाइकोसिस नी सारवार माटेना इंजेक्शन पूरती मात्रा में न मळता होवानो आरोप कर्यो। तेमणे कह्युं के सरकारे जाहेरात करी होवा छतां सिविल में दर्दियों ने पूरता इंजेक्शन नथी मळता। म्यूकोरमाइकोसिस दर्दियों की सारवार माटे वपराता एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन की अछत टूंक समय में दूर थशे। केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवियाए न्यूज 18 गुजराती साथेना संवाद में आ माहिती आपी। म्यूकोरमाइकोसिस सारवार माटेना इंजेक्शन अंगे आरोग्य कमिश्नर नो परिपत्र, अमदावाद की एलजी हॉस्पिटल में इंजेक्शन अपाशे, एसवीपी में नहीं फाड़वाए एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन। म्यूकोरमाइकोसिस अंगे राजकोट सिविल सर्जने सिविल में 500 बेड की सुविधा होवानुं जणाव्युं, दररोज 30 थी वधु दर्दियों दाखल थता होवानुं पण कह्युं, दर्दियों ने समरस में रिफर करवानी शुरुआत कराई। फूड एंड ड्रग विभागे म्यूकोरमाइकोसिस इंजेक्शन की काळाबजारी करता 4 आरोपी 8 इंजेक्शन साथ झड़पया, अमदावाद में पकड़ाया काळाबजारियाओ। साबरकांठा में कोरोना रिपोर्ट अंगे होबाड़ो, हिम्मतनगर की लेबोरेटरी में होबाड़ो, इन्फोक्स आविष्कार लेबोरेटरी सामे आरोप, दर्दियों कोरोना रिपोर्ट बदलया होवानो आरोप। नेगेटिव दर्दी ने म्यूकोरमाइकोसिस रिपोर्ट आप्यो, पॉजिटिव दर्दी ने नेगेटिव रिपोर्ट आपी दीधो, दर्दीए एमआरआई करावता मामलो सामे आव्यो, दर्दियों सगाओए होबाड़ो मचाव्यो। भारत बायोटेक की कोवैक्सीन उत्पादन हवे गुजरात अंकलेश्वर खाते थशे, सीरोन बेहरिंग कंपनी में उत्पादन थशे, जून पहला सप्ताह में उत्पादन शुरू थशे। अरवलीना बायड और भिलोड़ा कांग्रेस धारासभ्योए आईसीयू ऑन व्हील माटे आपी ग्रांट, अरवली जिला आयोजन अधिकारी आप्यो पत्र।
કોંગ્રેસના 65 ધારાસભ્યો પોતાની ગ્રાન્ટમાંથી પોતાના મતવિસ્તારમાં એમ્બ્યુલન્સ આપશે અને રસીકરણના કાર્યક્રમમાં લોકોના સહભાગી બનશે. લોકોનું રજીસ્ટ્રેશન કરાવીને તેમને રસી પણ લેવડાવશે. નવસારીના નમો કોવિડ કેરમાં ડોક્ટર્સ, નર્સ, વોર્ડ બોય ગરબે ઘૂમ્યા. કોવિડ સ્ટાફ પીપીઈ કીટમાં ગરબે ઘૂમ્યો. દર્દીઓના સગા પણ ગરબે ઘૂમ્યા. આંશિક નિયંત્રણમાં છૂટછાટ આપવામાં આવી. સવારે 9 થી બપોરે 3 સુધી દુકાનો ખુલ્લી રહી. રાજકોટમાં બપોરે 3 બાદ બજારો બંધ થયા. કેટલાક વિસ્તારોમાં નિયમો ભૂલાયા. મહેસાણા ઉપરાંત રાજકોટ, અમદાવાદ, ગાંધીનગરમાં મોટાભાગના વેપારીઓએ પાડ્યા નિયમ. 6 કલાક સુધી વેપાર કર્યા બાદ 3 વાગે બંધ કરી દુકાનો. કેટલીક દુકાનો બંધ કરાવી પડી. 3 વાગે સમયમર્યાદા પૂર્ણ થઈ હોવા છતાં ધમધમ તો જોવા મળ્યો સુરતનો ચૌટા બજાર. કોરોના સંક્રમણ વચ્ચે હજુ પણ માસ્ક વિના દેખાઈ રહ્યા છે અનેક લોકો. 40 દિવસ બાદ દુકાનો ખુલતા વેપારીઓમાં રાહત. જોકે રાત્રિ કર્ફ્યુ યથાવત. લગ્ન પ્રસંગમાં 50 લોકોની જ મર્યાદા. રાજકીય ધાર્મિક મેળાવડા પર પ્રતિબંધ. રાજકોટ માર્કેટ યાર્ડ ફરીથી શરૂ. ગુરુવારે મળેલી યાર્ડ સત્તાધીશો કમિશન એજન્ટ્સ વચ્ચેની બેઠકમાં લેવાયો નિર્ણય. ખેડૂતો મગફળી, મગ, કપાસ અને એરંડો લાવી શકશે. ગોંડલ માર્કેટિંગ યાર્ડ શરૂ થતાં જણસીની આવક પણ જોવા મળી. તલ, મગ, મગફળી, લસણ અને મેથી જેવા વિવિધ માલની આવક શરૂ થઈ. અમુક પાકોની હરાજી પણ શરૂ કરાઈ. બાકી રહેતી ઘઉં, ચણા વગેરેની જણસીઓની આવક ટૂંક સમયમાં શરૂ કરાશે. યાર્ડ ખુલતા ખેડૂતો અને વેપારીઓમાં પણ ખુશીનો માહોલ. રાજકોટ જિલ્લાના ધોરાજીનું માર્કેટિંગ યાર્ડ ધમધમતું થયું. 25 દિવસ સુધી બંધ રહેલું માર્કેટ યાર્ડ શરૂ થતાં ખેડૂતો અને વેપારીઓમાં ખુશી જોવા મળી. યાર્ડમાં ઘઉં, ચણા અને જીરું સહિતના પાકોની આવક શરૂ થઈ. મહેસાણાનું ઊંઝા એપીએમસી પણ 1 મહિના બાદ ફરીથી શરૂ થયું. કેન્દ્રની ગાઈડલાઈન પ્રમાણે શરૂઆત. રોટેશન પદ્ધતિથી કામગીરી શરૂ કરાઈ. પાટણ જિલ્લામાં કોરોના સંક્રમણ ઘટતા માર્કેટ યાર્ડ ફરીથી શરૂ થયા. સંક્રમણ વધતા માર્કેટ યાર્ડના વેપારીઓએ યાર્ડને સ્વયંભૂ બંધ રાખ્યું. 1 મહિના બાદ માર્કેટ યાર્ડ ખુલ્યું. યાર્ડ ખુલતાની સાથે જ યાર્ડમાં પ્રથમ દિવસે એરંડા તેમજ ઘઉંની આવક પણ શરૂ થઈ હતી. ફરી એકવાર માર્કેટ યાર્ડ શરૂ થતાં ખેડૂતો અને વેપારીઓમાં આનંદની લાગણી વ્યાપી. મોરબીમાં આંશિક નિયંત્રણમાં બ્યુટી પાર્લર, ચા નાસ્તાની લારી શરૂ. હેર સલૂન પણ શરૂ કરાયા. અંશતઃ છૂટ મળતા ધંધાર્થીઓને રાહત. શુક્રવારે 25 દિવસ બાદ સચિવાલય પહોંચ્યા હતા નાયબ મુખ્યમંત્રી નીતિન પટેલ. કહ્યું ઓક્સિજન લેવલમાં વધઘટ થતી હોવાથી ડોક્ટરની દેખરેખમાં ઘરે ચાલતી હતી સારવાર. 24 એપ્રિલે નીતિન પટેલ કોરોનાથી થયા હતા સંક્રમિત. મુંબઈ રિલાયન્સ ફાઉન્ડેશનની હોસ્પિટલમાં કોવિડના દર્દીઓ માટે વ્યવસ્થા વધારી. કુલ 650 બેડની વ્યવસ્થામાં 100 બેડ બાળકો માટે. ગુજરાતમાં કોરોના વાયરસના કેસમાં ઘટાડો. છેલ્લા 24 કલાકમાં કોરોનાના નવા 4251 કેસ નોંધાયા. 1 દિવસમાં 65 દર્દીઓના કોરોનાથી મોત. રાજ્યમાં કુલ 84421 એક્ટિવ કેસ, જેમાંથી 692 વેન્ટિલેટર પર. 83729 દર્દીઓની હાલત સ્થિર. રાજ્યમાં કુલ 9469 દર્દીના મૃત્યુ. અમદાવાદમાં કોરોનાના 831 નવા કેસ. છેલ્લા 24 કલાકમાં 10 દર્દીઓના કોરોનાથી મોત. સુરતમાં કોરોનાના 24 કલાકમાં નવા 440 કેસ નોંધાયા. 7 દર્દીના નિપજ્યા મોત. સુરત શહેરમાં 269 કેસ. ગ્રામ્ય વિસ્તારમાં 171 દર્દી કોરોના પોઝિટિવ. વડોદરા જિલ્લામાં પણ કોરોનાનો કહેર. છેલ્લા 24 કલાકમાં 539 કેસ નોંધાયા, તો 1 દિવસમાં 707 દર્દીના કોરોનાથી મોત થયા. રાજકોટમાં કોરોનાના કેસમાં ઘટાડો. જિલ્લામાં વધુ 287 દર્દી કોરોનાથી સંક્રમિત બન્યા. 24 કલાકમાં 6 દર્દીના નિપજ્યા મોત. ભાવનગરમાં કોરોનાના કેસ 224 નોંધાયા. છેલ્લા 24 કલાકમાં 2 દર્દીના મોત. ગાંધીનગરમાં 99 દર્દી આવ્યા પોઝિટિવ. જામનગર જિલ્લામાં કોરોનાના 186 કેસ નોંધાયા. વધુ 5 દર્દીના નિપજ્યા મોત. જૂનાગઢમાં 149 કેસ નોંધાયા. ઠંડા પ્રદેશમાં થતા મશરૂમનું હવે કચ્છમાં પણ થાય છે ઉત્પાદન. હિમાલયન ગોલ્ડથી ઓળખાતી ઠંડા પ્રદેશની મશરૂમ વૈજ્ઞાનિકોએ સુકારણ પ્રદેશમાં ઉગાડી બતાવી. આ મશરૂમનો ભાવ છે 1.5 લાખ રૂપિયા પ્રતિ કિલો. ભુજની ગાઈડ સંસ્થા દ્વારા સફળ બનાવવામાં આવ્યો છે પ્રયોગ. આ પ્રયોગ કરતા 90 દિવસ જેટલો સમય લાગ્યો હતો. 35 બરણીઓમાં આ મશરૂમ ઉગાડવામાં આવ્યા. વાવાઝોડાએ તબાહી મચાવી છે ત્યારે વાવાઝોડાના કારણે ઉના શહેર અને ગ્રામીણ વિસ્તારોમાં પાણીની સમસ્યા ઊભી થઈ. વીજ પુરવઠો ખોરવાતા પાણીની સમસ્યા સર્જાઈ. વીજ પુરવઠો ખોરવાતા કૂવામાંથી પાણી ભરી શકાય તેવું નથી, જેના કારણે લોકો હેરાન પરેશાન બન્યા. લોકો પાસે પીવાનું પાણી પણ ન રહ્યું.
पाणीनी समस्या वच्चे सामाजिक कार्यकर्ताओं अने पालिकाए टांका वडे पाणी वितरण शुरू कर्युं। घणा दिवसो बाद पाणी मळता लोकोए पड़ापड़ी करी पाणी भरवा माटे वाहनोनी कतार। कोडीनारना दरियाकांठाना गामोमां पाणी माटे महिलाओना वलखा। 80 फूट ऊंडा कूवामांथी महिलाओने दोरડા वडे खेंचवुं पड़े छे पाणी। पाणी मेळववा माटे कूवा पासे महिलाओनी भारे भीड़। समाचारोनो प्रवाह लगातार जारी रहेशे। हाल रोकाईशुं एक ब्रेक माटे। एक बात समाचारों में आगे बढ़िए। जूनागढ़ में वावाझोड़ा गिरनार पर्वत पर ताराजी वीडियो सामने आयो छे। पगथियानी बन्ने बाजू की दुकानों में थी असर। दुकानों प्लास्टिक ना शेड उड़ी गया था। गिरनार पर रोपवे ना अपर स्टेशन ना केटलाक पतरा उड़िया। प्रवासी केमेरा में कैद दृश्य कैद कर्या होवानी माहिती, जो कि न्यूज 18 ना वीडियो की पुष्टि करतु नहीं। टाउते वावाझोड़ा थी थयेली ताराजी दृश्य हजू पण सामे आवी रह्या छे। संघ प्रदेश दीव में 3 दिवस बाद पण ताराजी दृश्य जोवा मळ्या। दीव में माछीमारों की बोटों ने भारे नुकसान थयुं। भारे पवन और दरिया में भारे मोजाना कारणे अनेक बोटों में पाणी भराई गया। दीव में अनेक दीवालो वृक्षों अने दीव में प्रवेश माटेना रस्ता सूचवता बोर्ड पण धराशायी बन्या। टाउते वावाझोड़ाथी भावनगर जिल्ला में भारे नुकसान। मोटाभागना तालुका मथकों अने गामों में चौथा दिवसे पण वीज पुरवठो पुनःस्थापित थई शक्यो नथी। दक्षिण गुजरात वीज कंपनीना 380 कर्मचारीओ कामे लाग्या। भावनगर में टाउते वावाझोड़ाने पगले भारे नुकसान थयुं। जेसर तालुकाना छापरियाड़ी गाम में गौशाला में भारे नुकसान। भारे पवन ने पगले गौशाला पतरा पण उड़ी गया। वावाझोड़ाथी थयेला नुकसान अंगे अमदावाद जिल्ला में पण सर्वे शुरू थशे। ग्राम्य विस्तारों में आ सर्वे और सहायनी कामगीरी हाथ धराशे, जेमां मकान सहाय और पशु सहाय माटे टूंक समय में ज क्लास 1 अधिकारी सर्वे शुरू करशे। अमदावाद जिल्लाना कुल 110 गामों में पुनःस्थापन की प्रक्रिया शुरू कराशे। हाल में धोलेरा में नीचाणवाड़ा विस्तारों में काम चालू। वावाझोड़ाथी धंधुका और धोलेरा विस्तार में सौथी वधु प्रभावित। वावाझोड़ाथी बोटाद जिल्ला में बागायती खेती और रवि पाक में व्यापक नुकसान थयुं। सीताफळ जमरूख और लींबूना वृक्षों वावाझोड़ाने कारण जमीनदोस्त बन्या। बागायती खेती में लाखों रूपया नुकसानी की संभावना। अमरेली में टाउते वावाझोड़ाथी पशुओं की मौत। सावरकुंडला पंथक में 190 पशुओं की मौत। मकान धराशायी थे 50 घेंटा बकरा की मौत। ब्रिक्स मेन्युफेक्चर्स एसोसिएशन दावो, वावाझोड़ा की असर ईंट उत्पादकों ने थी। वावाझोड़ा थी 250 करोड़ नुकसान। एसोसिएशने वीमा कवरेज की मांग करी। राज्य में 2500 मोटा और 25000 नाना उत्पादकों और राज्य में 7 लाख श्रमिकों ईंट भट्ठा काम साथ जोड़ेला। महामारी ने कारण श्रमिकों परत न फरता श्रमिकों की अछत थी काचो माल पड़ रो। तो वावाझोड़ा में काची ईंटों पलड़ी गई थी, जेना कारण नाना ईंट भट्ठा ने 4-5 लाख नुकसान थयु। मोटा ईंट भट्ठावाड़ाओं ने 40-50 लाख नुकसान। भावनगर में वावाझोड़ा और वरसाद थी ईंटों भट्ठा चलावनाराओं ने व्यापक नुकसान। ईंटना भट्ठाओं में ठेर ठेर पानी फरी वड़ता ईंटों ओगड़ी गई थी। शेकवा मुकेली लगभग 2 लाख ईंटों पर पानी फरी वड़ू। भट्ठा दीठ 70-75 हजार नुकसान। बनासकांठा में ऑक्सीजन प्लांट ने मंजूरी। सुईगाम में ऑक्सीजन प्लांट ने मंजूरी अपाई। विकास कमिश्नरे प्लांट ने आपी मंजूरी। 40 लाख खर्चे निर्माण थशे प्लांट। भूज नगरपालिका ड्रेनेज विभाग कर्मचारी हड़ताल पर, पगार वधारो न थता ओपन एर थिएटर में कर्यो देखाव। मात्र 9000 वेतन आपी शोषण करातु होवानो आरोप। गुजरात की जेलों में कोरोना रोकवा 900 कैदियों ने पेरोल पर जामीन अपाया। राज्य की 30 जेलों में आ अभियान 3 दिवस शुरू। साबरमती जेल में 238 कैदियों ने पेरोल आपवामां आव्या। 7 वर्षथी ओछी सजावाड़ा प्रोहिबिशन, मारामारी जेवा हड़वा गुनाना आरोपियों ने 90 दिवस पेरोल जामीन आपवानी कामगीरी। कोरोना प्रथम राउंड वखते 1400-1500 कैदियों ने अपाया था पेरोल। अंबाजी मंदिर 28 मे सुधी दर्शनार्थियों माटे रहेशे बंद। गब्बर मंदिर, अंबिका विश्राम गृह, जगतजननी पथिकाश्रम, अंबिका भोजनालय पण 28 मे सुधी बंद रखाशे। मंदिर में पूजा अर्चना राबेता मुजब ज थशे। अमदावादना विरमगाम में लग्न प्रसंगनो वीडियो वायरल। लग्न में फुलेकानो वीडियो थयो छे वायरल। दुल्हन ने घोड़ा पर बेसाड़ी वरघोड़ो निकळ्यो। फुलेकामां मोटी संख्या में लोग भेगा थया। वापी में डूबी जवाथी 3 लोकोना मौत। 2 बाळको सहित मातानुं पण मौत। पाणी भरेला खाड़ा में डूब्या हता 2 बाळको। आ बाळकोने बचाववा खाड़ा में कूदेली मातानुं पण मौत। मोरबीना नीची मांडल गाम में एक ज रात में 3 मकानना ताळा तूट्या। अंदाजे 6 लाख रोकड़ा और 5 तोला सोनानी थई चोरी। घटनाने लईने पोलीस दौड़ती थई। अरवलीना मालपुर में एक मोबाइल की दुकान में चोरी। 2,50,000 मोबाइल की चोरी। चोरी की घटना सीसीटीवी में कैद। एक महिला और पुरुषे चोरी की घटना ने अंजाम आप्यो।
पश्चिम कच्छनी वीरांगना स्पेशल महिला स्क्वॉडे मास्क चेकिंग दरमियान दारू झड़पी पाड्यो। टेम्पा में शाकभाजी आड़ में अंग्रेजी दारूनी पेटीओ मळी आवी। महामारी में आर्थिक संक्रमण पड़ता सूरत में बे लोकोए मौत ने वहालू कर्यु। सरथाणाना वृद्धे अने मान दरवाजाना युवके आपघात कर्यो। पुलिसे बन्ने केसमां गुनो दाखल करी तपास हाथ धरी। कच्छनी अंजार पुलिसे 25 लाखनो दारू झड़प्यो। सापेड़ा रोड पर वाड़ी में दरोड़ो पाड़ीने कार्यवाही करी। दारूनी 600 पेटीमांथी 7200 बॉटल अने 4 वाहनों जप्त। सूरतना अडाजण विस्तार में विदेशी दारू झड़पायो। टेम्पो में गरवखरीनी आड़ में लई जवानो हतो आ दारू। पुलिसे बे आरोपीनी धरपकड़ करी छे। पुलिसे सोफा पलंग खुर्शी अने टेम्पो पण जप्त कर्या। बोटाद जिला पुरवठा विभागे समढियाड़ा रोड पर गैरकायदेसर बायोडीजलना जत्था पर रेड पाड़ी। जेमा अलग अलग जग्याएथी आश्रे 18,000 लीटर बायोडीजल जप्त कर्यु। आश्रे 13 लाखनू बायोडीजल जप्त करी सैम्पल लेबोरेटरी में मोकलवामां आव्यु। रिपोर्ट आव्या बाद नियम अनुसार पगलां लेवामां आवशे। नवसारी में अकस्मात सीसीटीवी में कैद। ट्रक और टेम्पा वच्चे गमखवार अकस्मात। एंधल गामनी सीमा अकस्मातनी आ घटना बनी हती। अकस्मात में एक महिला नुं मौत, चालक घायल। अमदावाद में चामुंडा ब्रिज नीचे एएमसी ना वाहने सर्जो अकस्मात। अकस्मात में टू व्हीलर चालक इजाग्रस्त थता तेने सारवार अर्थे हॉस्पिटल खसेड़ायो। पुलिसे ट्रक चालक विरुद्ध फरियाद नोंधी कार्यवाही हाथ धरी। सूरतना वैसु विस्तार में आवेला रूंगता शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में शॉर्ट सर्किट की आग लागी। फायर विभागे आग पर मेळव्यो काबू। आग ने पगले कोई जानहानि नहीं। वापी में एक दंपति लग्न की 28मी वर्षगांठ ने यादगार बनावा पहल शुरू करी। ऑक्सीजन आपनार वृक्षनु महत्व समझाय ते हेतु थी वृक्षारोपण अभियान शुरू कर्यु। पोताना घरनी आसपास वृक्ष वावी अभियान की शुरुआत करी। कोरोना थी मुक्ति माटे जामनगर में गायत्री शक्तिपीठ द्वारा ऊंटगाड़ा में यज्ञ नु आयोजन। 12 जेटली ऊंटगाड़ियों में जड़ीबूटी गायना छाणा अने गायना घी थी हवन करवामां आव्यो अने अलग अलग 3 रूट पर फेरवामां आव्या। सूरत में मनपा द्वारा पानसमा एक मंदिर ने तोड़ी पाड़वाथी विवाद थयो। ग्रामजनों अने मनपा कर्मी आमने सामने आव्या। डिमोलिशन समय स्थानिकोए विरोध दर्शाव्यो। पुलिसे मामलो शांत करी दबाण हटावड़ाव्यु। अमरेली में टाउते वावाझोड़ाथी पशुओना मौत। सावरकुंडला पंथक में 190 पशुना मौत। मकान धराशायी थता 50 घेटा बकराना मौत। एर इंडिया पर सौथी मोटो साइबर एटेक। भारतनी सरकारी एरलाइन एर इंडियानु सर्वर हैक थयुं हतुं। जेमां 2011-2021 दरमियान मुसाफरी करनार 45 लाख मुसाफरोनी माहिती हैक थई गई। मुसाफरोनी जन्म तारीख, फोन नंबर, पासपोर्टनी माहिती, टिकिट विशेनी माहिती, क्रेडिट कार्ड सहितनी माहिती हैक थई। जाण थता ज एर इंडियाए तपासना आदेश आप्या। जो कि सिस्टम हैक थवा पाछळनुं कारण जाणी शकायुं नथी। महाराष्ट्रना जलगांव में लग्न प्रसंग समारोह में सोशियल डिस्टन्सना धजागरा उड़ावतो वीडियो सामे आव्यो। लग्न प्रसंग में आवेला लोको मास्क अने सोशियल डिस्टन्स विना बिंदास्त डांस करता दिखाया। वीडियो में युवक हाथ में पिस्तौल पण लहेरावतो दिखायो। सोशियल मीडिया में वीडियो वायरल थता ज स्थानिक पुलिसे युवक ने झड़पी लीधो। साथ पुलिसे कोरोनाना नियम भंग अंतर्गत पण कार्यवाही करी। दिल्ली में कोरोना रसीनी अछत। केटलीक जग्याओ पर वेक्सिनेशननी कामगीरी बंद। वेक्सिननो स्टॉक न होवाथी सेंटर खाली जोवा मळ्या। महाराष्ट्रना नासिक में आरोग्य विभाग की बेदरकारी सामे आवी। रसी आप्या वगर एक महिला ने रसीकरण सर्टिफिकेट आपी देवायु। महिलाए फरियाद करता तंत्रए रसी आपवानुं जणाव्युं। हिमाचल प्रदेश किन्नौर में भारी हिमवर्षा। पहाड़ों पर बरफ जामता वातावरण आह्लादक बन्युं। किन्नौर चितगुल में घरों पर बरफ वर्षा थी। उत्तराखंड चमोली में केटलाक जैन मुनिओ नदी प्रवाह में फसाया था। स्थानिक पुलिस और रेस्क्यू टीमें जैन मुनिओ ने रेस्क्यू कर्या। उत्तर प्रदेश चंदोली में पाक ने भारी नुकसान। वरसाद कारण मार्केटयार्ड में पड़ेली घऊ की बोरीओ पलड़ी जता नुकसान थयुं। महिला पुलिसकर्मी ने कराई सस्पेंड। एक महिला साथ गैरवर्तणूक वीडियो वायरल थे बाद कार्यवाही। महिलाए मास्क नहीं पहरता महिला पुलिसकर्मीए तेने ढसड़ी थी। मध्यप्रदेश में एम्ब्युलेंस न मळता कोरोना थी मृतक व्यक्ति ने लारी में लई जवा माटे मजबूर बन्यो परिवार। कोरोना थी मौत थे बाद शववाहिनी पण न मळता अंतिम संस्कार माटे हाथ लारी उपयोग करायो। समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे आटलुं ज। नमस्कार।